सर, यस। ये जो सर्दियों में अक्सर लोगों को नाक बंद की दिक्कत होती है, इसके लिए कुछ बताइए, कुछ नेचुरल रेमेडी हो जो हम घर में कर सकें। सो स्टफ़ी सी नोज़, आपको लगता है कि आपको सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो एक बहुत अच्छी होम रेमेडी जो आप घर में कोई भी कर सकता है वो है गार्लिक। यस, एक गार्लिक को आप क्रश करके उसको शहद के 1 चम्मच के साथ सुबह और शाम लीजिए और देखो 2 से 3 दिन में आप बहुत रिलीफ महसूस करोगे। अब ये जो चीज़ है ये बहुत नेचुरल है, आपके अदर दूसरे फंक्शंस के लिए भी गार्लिक बहुत अच्छा है और इसको आप ट्राई करके देखना और किसी भी एज ग्रुप में इसको दे सकते हैं। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है।